Hello students, welcome back to Easy Biology Tutorials. Our today's topic is Human Circulatory System. इसमें हम ह्यूमन बीइंग में उसके हार्ट, ब्लड वेसल्स एंड ब्लड के बारे में रीड करने जा रहे हैं. So let us start with the first topic, that is blood vessels and heart. As we all know that heart is the main pumping organ and heart pumps the blood to all the different organs with the help of blood vessels. So human circulatory system hai uske basically two parts hote hain. The first one is the blood vascular system jisme heart, blood and blood vessels role play karte hain. And next is the lymphatic system. हमारी बॉडी में दो टाइप्स के फ्लूइड्स प्रेजेंट होते हैं. The first one is the blood and the lymph, and next one is the So, blood vascular system and the lymphatic system both consist of the vessels. ब्लड वेस्कुलर सिस्टम की वेसल्स को ब्लड वेसल्स बोला जाता है, लिम्फैटिक वेसल्स की वेसल्स को लिम्फ वेसल्स बोला जाता है. ब्लड वेस्कुलर सिस्टम कंसिस्ट ऑफ द हार्ट, द ब्लड एंड द ब्लड वेसल्स. द ब्लड कंसिस्ट ऑफ द प्लाज्मा एंड द फॉर्म्ड एलिमेंट्स. फॉर्म्ड एलिमेंट्स का मतलब क्या है? ब्लड के जो वेरियस सेल्स हैं उसको फॉर्म्ड एलिमेंट्स बोला जाता है. दीज आर आरबीसीज, द रेड ब्लड सेल्स. दीज आर डब्ल्यूबीसीज, द व्हाइट ब्लड सेल्स. एंड दीज आर प्लेटलेट्स, द कोएगुलेटिंग सेल्स. द ब्लड वेसल्स आर द आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज. नाउ डब्ल्यूबीसीज जो है, व्हाइट ब्लड सेल्स हैं, दे आर फर्दर ऑफ टू टाइप्स, द ग्रेन्यूल कंटेनिंग सेल्स एंड द non-granule containing cells. The granule containing cells are the neutrophils, eosinophils and basophils. Agranulocytes are the lymphocytes and the monocytes. The lymphocytes are further of the B type and the T type. Human circulatory system ke do parts hote hain. The first part is the blood vascular system. The next part is the lymphatic system. The blood vascular system consists of the heart, the blood and the blood vessels. The heart is the main pumping organ. The blood consists of the plasma and the formed elements. Formed elements consist of three types of cells. These are the red blood cells, the white blood cells and the platelets. The blood vessels are arteries, veins and capillaries. WBCs are of two types. They are granulocytes and agranulocytes. The granulocytes consist of neutrophils, eosinophils and basophils. And the agranulocytes consist of the lymphocytes and the monocytes. The lymphocytes are further of two types. The B lymphocytes. B lymphocytes are made in the bone marrow. T lymphocytes are made in the thymus. Lymphatic system consists of the lymph vessels and lymph nodes. So that was all about the introduction, the overview to the human circulatory system. Now let us go further and read about in detail about the blood vascular system. Blood vascular system mein first part jo hum read karne ja rahe hain wo hai blood. Blood is a mixture of water and the different cells. Basically water nahi hota hai, wo plasma hota hai. And it is a straw colored and slightly alkaline. It is very very alkaline, very slightly alkaline, very bahut hi zyada kam alkaline hota hai basically.
the pH only 0.4 alkaline. न्यूट्रल से 0.4 ही अल्कलाइन होता है, वेरी स्लाइटली अल्कलाइन. प्लाज्मा इज द फ्लूइड मैट्रिक्स, इट फॉर्म्स द 55% ऑफ द ब्लड. रेशियो ऑफ द फॉर्म्ड एलिमेंट्स टू प्लाज्मा इज 55:45. इसको आप फर्दर डिवाइड करके देख सकते हो, द रेशियो बिकम्स 11:9. Yeah. So the ratio is 11:9. Plasma jo hai, wo major part of the blood form karta hai, and formed elements form the minor part of the blood. So let us read about the plasma. Plasma is 55% of the blood. It is a straw color and slightly alkaline. Its pH is 7.4. It is the fluid matrix. Fluid का मतलब क्या होता है? That it has the capability to flow. It is a fluid matrix. Now the next thing that we come up is the formed elements. Formed elements form the 45% of the blood. It includes all the cells. These are the red blood cells, the white blood cells, and the platelets. Now, अब हम देखेंगे constituents of plasma and their functions. Plasma क्या है? Fluid part होता है and इसमें बहुत सारे proteins होते हैं. Water जो है 92% is water. Then proteins are 6-8%. Then there are glucose, amino acid, lipid, cholesterol. Basically these things are the transporting things, nutrients हैं जो intestine से blood में पहुंच गई. And then the inorganic matter and the gases. So main is the plasma proteins and water. Jo plasma hai, that is made up of water and plasma proteins. Water is a good solvent, to iska function kya hai? Ki ye baaki cheezon ko apne andar acche se mix kar leta hai, solute ya solubilize hone deta hai. The next thing is fibrinogen. Fibrinogen is the protein that is used for blood coagulation or blood clotting. Globulins are the plasma proteins that act as antibodies. हमें पता है कि हमारे अंदर antigen and antibodies होते हैं. Antibodies are present in the plasma. And then there are albumin. Albumins are responsible for the osmotic pressure. And अगर प्लाज्मा में से हम क्लॉटिंग फैक्टर्स को निकाल दे, then this plasma is known as the serum. जैसे कि ये ब्लड है, ये कोएगुलेट हो गया. ब्लड को क्या करो स्टूडेंट्स, अगर हम ब्लड को निकालें, सपोज करो मैंने 10 मिलीलीटर ऑफ ब्लड किसी से निकाला, उसको मैंने टेस्ट ट्यूब में स्टोर करके रख दिया. आफ्टर सम टाइम, मतलब 2 घंटे के बाद मैं देखूंगी कि ब्लड क्या हो जाएगा, कोएगुलेट हो जाएगा और सीरम जो होगा वो ब्लड में से सेपरेट आउट हो जाएगा. तो सीरम है वो निकल जाएगा. द ब्लड विदाउट द क्लॉटिंग फैक्टर्स इज कॉल्ड सीरम. सीरम इज, एंड सीरम इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट टू रिमेम्बर. आपको याद रखना ये पॉइंट. टू द नेक्स्ट थिंग, द फॉर्मड एलिमेंट कंसिस्ट ऑफ द रेड ब्लड सेल्स आरबीसीज, द व्हाइट ब्लड सेल्स and the platelets. These are the 3 kinds of the cells, yeah, formed elements that are present in the blood. सबसे पहले हम पढ़ने वाले एरिथ्रोसाइट्स के बारे में, that is RBCs. RBCs का दूसरा नेम क्या है? Erythrocytes. RBC की फुल फॉर्म क्या है? Red blood cell. These blood cells are red due to presence of
हेमोग्लोबिन इन देम. कलर क्या होता है? रेड होता है क्योंकि हेमोग्लोबिन प्रेजेंट है. नॉर्मल हेमोग्लोबिन लेवल है हमारा ब्लड में, इट वेरीज फ्रॉम 12 to 16 ग्राम per 100 मिलीलीटर. पर 100 मिलीलीटर 12 to 16 ग्राम जो है हेमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है. द लाइफ स्पैन ऑफ ब्लड इज द लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसीज इन द ब्लड इज 120 डेज. द काउंट ऑफ ब्लड इज, अगर हम ब्लड को लेते हैं, ब्लड को, ब्लड के ड्रॉप को लेके अगर हम उसको किसी सरफेस के ऊपर ले कर रहे हैं मतलब बिछा रहे हैं, तो 1 मिलीमीटर क्यूब के अंदर हमें 5 to 5.5 मिलियन आरबीसीज मिलेंगे. आरबीसीज का साइज होता है वो छोटा होता है, इसीलिए आरबीसीज का नंबर पर मिलीमीटर क्यूब क्या होता है, ज्यादा होता है. आरबीसीज बनते कहाँ पे हैं? दे आर फॉर्म्ड इन द रेड बोन मैरो. जो बोन मैरो, जिस बोन मैरो में रेड ब्लड सेल्स की फॉर्मेशन होती है उसको रेड बोन मैरो कहा जाता है. दे आर बायकनकेव इन शेप, दे डू नॉट कंसिस्ट ऑफ एनी न्यूक्लियस. न्यूक्लियस क्यों एब्सेंट होता है आरबीसीज में से? न्यूक्लियस, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है टू नोट दैट व्हाई इज द न्यूक्लियस एब्सेंट इन आरबीसीज. दैट इज क्योंकि न्यूक्लियस अगर आरबीसीज में प्रेजेंट होगा तो उसकी बाइंडिंग कैपेसिटी जो है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी. इसलिए न्यूक्लियस इज एब्सेंट इन आरबीसीज. ठीक है, बायकनकेव शेप भी देखो, यहाँ पे एक कनकेव में जैसे डिप्रेशन होता है वैसा डिप्रेशन प्रेजेंट है. ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन को बाइंड करने के लिए ये बायकनकेव शेप जो है वो प्रेजेंट होती है. फंक्शंस ऑफ आरबीसीज इज द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द गैसेस लाइक CO2 एंड O2. कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन गैस की ट्रांसपोर्ट में क्या होता है, ब्लड हेल्पफुल होता है. हीमोग्लोबिन भी आपने देखा ऑक्सी हीमोग्लोबिन फॉर्म करती है, एंड कार्बन डाइऑक्साइड भी कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन फॉर्म करती है. दोनों ही क्या करते हैं, दोनों एक दूसरे में ट्रांसपोर्टेशन की हेल्प करते हैं विद द हेल्प ऑफ हीमोग्लोबिन. सो दिस वाज ऑल अबाउट आरबीसीज. एवरी पॉइंट इज टू बी नोटेड अकॉर्डिंग टू NCERT. ये सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, हर एक पॉइंट में से MCQ है, बन रहा है. Features of WBCs, leukocytes are colorless, their lifespan is 1 to 15 days. 1 to 15 days. It may vary क्योंकि हमने पढ़ा है कि leukocytes are of two types, granulocytes and agranulocytes. Granulocytes are further of three types, neutrophil, eosinophil and basophil. Then there are lymphocytes and monocytes. Lymphocytes are B and T type and monocyte is only one type. ठीक है, तो ये अलग अलग सेल का अलग अलग होता है लाइफ स्पैन, 1 से लेके 15 दिन तक हो सकता है. तो काउंट, WBC का साइज बड़ा होता है इन कंपैरिजन टू RBC, इसलिए इनका काउंट क्या होता है, कम होता है. RBC का काउंट क्या था, 5 to 5.5 मिलियन per मिलीमीटर क्यूब. इनका क्या है, सिर्फ थाउजेंड्स में ही है, 6 to 8,000 per मिलीमीटर क्यूब. These are formed in bone marrow. ये bone marrow के अंदर, lymph gland के अंदर और spleen के अंदर form होते हैं. The lymphocytes. Basically lymphocytes हैं, they are formed in the lymph glands. बाकी के जो cells हैं, they are formed in bone marrow and spleen. That's why these cells are known as white. These cells are known as the white blood cells or leukocyte. Leuko का मतलब होता है colorless या white. ल्यूकोप्लास्ट जैसे एक प्लास्टिड होते हैं जिनमें कोई भी कलर नहीं होता है, वैसे ही ल्यूकोसाइट्स सेल्स होते हैं जिनमें कोई कलर नहीं होता है. एंड दीज सेल्स आर प्रेजेंट इन, या दीज सेल्स आर प्रेजेंट इन द ब्लड एंड दे प्रोवाइड अस इम्यूनिटी. द स्ट्रक्चर ऑफ व्हाइट ब्लड सेल्स इज न्यूक्लिएटेड एंड दे आर ऑफ डिफरेंट टाइप्स डिपेंडिंग अपॉन द शेप ऑफ द न्यूक्लियस इन देम. आप देख सकते हो न्यूट्रोफिल के साइटोप्लाज्म के अंदर ग्रैन्यूल लाइक डॉटेड स्ट्रक्चर्स हैं, वो पड़े हुए हैं. लिम्फोसाइट्स एंड मोनोसाइट्स के अंदर वो प्रेजेंट है, बट लिम्फोसाइट्स में क्या है, एब्सेंट है.
basically these are not granules, these are something else, but these are granules like structures जिसकी वजह से इनको ग्रैन्यूलोसाइट्स बोला जाता है। टाइप्स ऑफ व्हाइट ब्लड सेल्स आर न्यूट्रोफिल्स और हेट्रोफिल्स। न्यूट्रोफिल्स को हेट्रोफिल्स बोला जाता है। दे हेल्प इन फेगोसाइटोसिस एंड सॉलिडर ऑफ द सोल्जर ऑफ द बॉडी, क्योंकि ये फेगोसाइटोसिस करता है, कोई भी दुश्मन हमारी बॉडी में एंटर कर गया उसको साथ के साथ ही मार देता है, इसलिए उसको सोल्जर ऑफ द बॉडी भी कहा जाता है। इओसिनोफिल्स आर द एसिडोफिल्स, दे रेजिस्ट इन्फेक्शंस एंड कॉज एलर्जिक रिएक्शंस। बेसिकली हमारा जो भी एलर्जिक रिएक्शन होता है दैट इज ड्यू टू एसिडोफिल्स। एंड बेसोफिल्स आर basophils भी कहा जाता है। ये क्या करते हैं, हिस्टामिन सिक्रीट करते हैं, सेरोटोनिन एंड हेपरिन सिक्रीट करते हैं, जिसकी वजह से इंफ्लामेटरी रिएक्शंस होते हैं। स्टूडेंट्स जब भी किसी चीज से कोई एलर्जी होती है तो हम में क्या आ जाती है, सूजन आ जाती है, इंफ्लेमेशन हो जाती है किसी भी ऑर्गन की, दैट इज ड्यू टू द सेक्रीशंस ऑफ द बेसोफिल्स। बेसोफिल्स बेसिकली ये चीजें क्यों सेक्रीट करते हैं, ताकि कोई भी फॉरेन बॉडी जो हमारी बॉडी में एंटर की है वो क्या हो जाए, रेजिस्टेंट, वो क्या हो जाए, हमारी बॉडी से बाहर निकल जाए, ठीक है। और इसीलिए हमें ये एलर्जिक रिएक्शन जो है आते हैं। तो ग्रेन्यूलोसाइट्स आर दोज सेल्स दैट कंटेन ग्रेन्यूल्स इन देयर साइटोप्लाज्म। दे आर ऑफ थ्री टाइप्स, the neutrophils, the eosinophils and the basophils. Their percentage in the blood is 60 to 65%. Neutrophils are most present, then usse kam hai eosinophils, usse kam hai basophils. Now the largest WBC is the monocyte, and you have to remember this. Ye 6 to 8% present hota hai and it causes phagocytosis. लिम्फोसाइट्स आर द स्मॉलेस्ट WBCs but have the largest nucleus. आपने देखा था इसकी शेप में, जो लिम्फोसाइट्स हैं, they are smaller, but फिर भी इनका न्यूक्लियस क्या है, बहुत बड़ा है comparative to their body. So largest cells कौन से हैं हमारे, मोनोसाइट्स, but yeah, smallest cell lymphocytes हैं, लेकिन largest nucleus lymphocytes का ही है. B lymphocyte and T lymphocyte हमें specific immune system provide करते हैं, बाकी सारे क्या करते हैं, हमें non-specific immune system provide करते हैं, okay? इनका function क्या है, immune responses of the body secrete the antibodies. जिन बंदों को AIDS होते हैं उनका immune system क्यों weak हो जाता है, क्योंकि उनमें जो lymphocytes है उसका number जो है वो कम हो जाता है, क्योंकि जो एड्स वायरस है ना, जो HIV वायरस है, बेसिकली वो टी लिम्फोसाइट्स पे इफेक्ट करता है, टी लिम्फोसाइट्स पे इफेक्ट करते तो हमारी बॉडी में एंटीबॉडी सिक्रीट करने की क्षमता कम हो जाती है। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज ऑफ प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स क्या होते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स, बिकॉज व्हाट डू दे डू, they help in blood clotting. Thrombocytes help in blood clotting. They don't have any color, they are colorless. The lifespan is 7 days. The count is very very high. बिल्कुल आरबीसी के जैसे इनका काउंट भी क्या होता है, हाई होता है, पर आरबीसी से कम ही होता है फिर भी। मेगा कैरियोसाइट इन द बोन मैरो, क्योंकि आरबीसी का कितना होता है, आरबीसी का हमने पढ़ा था, और
जो प्लेटलेट्स का काउंट है दैट इज 1.5 लाख टू 3.5 लाख, तो आरबीसी से कम ही है। जो प्लेटलेट्स होते हैं बेसिकली दे आर फॉर्म्ड एज मेगा कैरियोसाइट्स। मेगा कैरियोसाइट्स क्या होते हैं? मेगा कैरियोसाइट्स आर वेरी लार्ज स्ट्रक्चर इन द बोन मैरो एंड दे आर नॉन न्यूक्लिएटेड सेल फ्रेगमेंट्स। दे आर द नॉन न्यूक्लिएटेड सेल फ्रेगमेंट्स एंड देयर फंक्शन इज टू हेल्प इन ब्लड क्लॉटिंग। बेसिकली ब्लड क्लॉटिंग में कैसे हेल्प करते हैं? With the help of activation. Activation हो जाती है जब भी platelets की, तो वो क्या कर जाते हैं? Blood clotting में help करते हैं. Now let us revise कि हमने आज का दिन क्या पढ़ा है about the blood. हमारा जो human vascular system है हमने पढ़ा, that consists of two parts. The first part is blood vascular system and the second part is lymphatic system. Blood vascular consists of the heart, the blood and blood vessel. Consists of heart, blood and blood vessels. फिर हमने क्या पढ़ा? हमने स्टार्ट किया फ्रॉम द ब्लड। ब्लड किससे बना होता है? ब्लड इज फॉर्म्ड ऑफ प्लाज्मा। प्लाज्मा कितना पार्ट बनाता है ब्लड का? 55% and formed elements form the 45% of the blood. Formed elements mein humne padha ki there are three types of cells, the RBCs, the WBCs and the platelets. स्टूडेंट्स, एक इसमें से आपको क्या चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंटली करनी है? प्लेटलेट्स आर नोन एज सेल फ्रेगमेंट्स। व्हाई आर दे नोन एज द सेल फ्रेगमेंट्स? बिकॉज द प्लेटलेट्स आर फॉर्म्ड from a large cell. After the bursting of that large cell, they are present as fragments in the blood. ठीक है, उस लार्ज सेल का नाम क्या होता है? मेगा कैरियोसाइट। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि व्हाई डोंट आरबीसीज हैव अ न्यूक्लियस? Because nucleus can lessen the oxygen binding capacity of RBCs. Thus, mature RBCs don't have nucleus
एंड दे आर फॉर्म्ड इन रेड बोन मैरो. Okay, students, so that was all about today's topic. I hope you got it. I hope you understand it. And I hope you like the video. Thanks for watching. Have a nice day.